नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी टुक टुक और आज हम सुनेंगे एक ऐसी लाइव परफॉर्मेंस जो बिना टिकट के मिलती है, बिना स्पीकर के दिमाग फाड़ती है। पापा की स्नोरिंग रॉक बैंड लाइव फ्रॉम बेडरूम। रात के 12 बजे सब लोग सो रहे हैं और पापा की सांसें लेते ही स्टार्ट होता है गर भू गर ठक। लगता है जैसे हार्ले डेविडसन बेडरूम के अंदर स्टार्ट हो गई हो। मम्मी ने तो हेडफोन्स लगा लिए और मैं तो सोई ही नहीं। उनकी स्नोरिंग का ग्राफ इतना पावरफुल है कि स्पॉटिफाई भी कंफ्यूज हो गया। ये रिमिक्स किस डीजे ने बनाया है भाई? और सबसे एपिक मोमेंट, पापा की स्नोरिंग कभी फ्लूट बन जाती है और कभी ड्रम बीट और कभी लगता है जैसे किसी हॉरर फिल्म का बैकग्राउंड स्कोर चल रहा हो। तो दोस्तों, अगर आपके पापा भी एक रॉक स्टार स्लीपर है तो आप भी लकी हो, क्योंकि उनकी स्नोरिंग बिना ईएमआई के फुल कॉन्सर्ट देती है। और मैं हूं आपकी टुक टुक, अगली बार एक नए बेडरूम ब्लॉकबस्टर के साथ वापस आती हूँ। लेकिन तब तक इस रील को सभी पापा और मम्मी के साथ शेयर करना, क्योंकि ये तो फ्री है, फ्री है, फ्री है।